नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे, अपना बहुत ख्याल रख रहे होंगे। गर्मी का समय है, थोड़ा ख्याल रखिए। आज आपको दिखाता हूँ, ये देखिए मेरे हाथ में क्या है, वेल्डिंग रॉड है ना। क्यों दिखा रहा हूँ, दिखाने का रीज़न ये है कि जो हम वेल्डर हैं, वेल्डिंग करते हैं और जब छोड़ के जॉब कहीं और दूसरी जगह जॉब ढूंढने जाते हैं तो कंपनी के गेट के बाहर लिखा रहता है 1G 2G 3G 4G 6G करके, और हमें पता ही नहीं कि ये क्या है और हमें वेल्डिंग का जॉब चाहिए। तो 1G वेल्डिंग कैसा होता है, किस तरीके से करते हैं, 2G कैसे करते हैं, 3G कैसे करते हैं, 5G 4G कैसे करते हैं, इसके विषय में वीडियो शनिवार को आएगी। अगर आप चाहते हैं कि ये वीडियो शनिवार को आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें, ठीक है, ताकि मुझे भी पता लगे कि आप चाहते हैं कि हाँ ये वीडियो आए। तो शनिवार को ये वीडियो आप लोगों के लिए आएगी। तो फिर मिलेंगे शनिवार को, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।